हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय चैनल हैप्पी लाइफ हैप्पी लाइफ। सो मैं आ गई हूँ आज एक स्पेशल और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जैसा कि पहले मैं फर्स्ट अपनी चैलेंज वीडियो के साथ आई थी लास्ट वीक, तो आज मैं आई हूँ चैलेंज वीडियो पार्ट 2 लेकर। द फर्स्ट चैलेंज था मेरा स्नीजिंग चैलेंज और बहुत जनों को पसंद आया वो। तो मेरे सारे फ्रेंड्स ने मुझे बहुत कि उनको बहुत अच्छा लगा। तो आज मैं आई हूँ, फिर से रिक्वेस्ट आ गए थे मेरे पास कि आप स्नीजिंग चैलेंज एक और बार करिए। तो मैं उसी चैलेंज के साथ आज आ गई हूँ एक नया और इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेकर। तो फ्रेंड्स, ये है फुल ऑन एंटरटेनमेंट वीडियो, तो लास्ट तक बने रहिए। और प्लीज़ बच्चों को ये वीडियो बच्चों के साथ आप बिल्कुल ना देखें, सिर्फ ये एंटरटेनमेंट के लिए है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगी। तो लास्ट टाइम मैंने किया था ब्लैक पेपर और कॉटन के इस हैंडकरचिप से, तो मैं सक्सेसफुली मैंने 3-4 छींके आ गई थी मेरे को। आज का वीडियो है बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत सारे रिक्वेस्ट आए थे मेरे पास कि मैं पार्ट 2 भी बनाऊँ स्नीजिंग चैलेंज का। तो मैं रेडी हूँ और आपके जो रिक्वेस्ट है उसको पूरा करने के लिए। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहना और आप मुझे ज़रूर बताना, आप ही मेरे स्नीजेस को काउंट करना कि कितने आए थे और मैं विन हुई या नहीं। तो आप मुझे जज करना। तो जजेस जो है बीच में नहीं जाते, लास्ट तक बने रहते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड फ्रेंड्स। तो पिछली बार जैसा था, मैंने रेड चिली और ग्रीन चिलीज़ यूज़ की थी, जो जिससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। लास्ट में जब मैंने ब्लैक पेपर और कॉटन कर्चिफ यूज़ किया तभी मुझे छींक आ पाई थी। तो लेकिन मेरे पास जो रिक्वेस्ट आया था वो था कि आप रेड चिली से करिए चैलेंज। तो ट्राई करते हैं आज फिर से कि मैं सक्सेस होती हूँ या नहीं। एक और बार ट्राई कर लेते हैं, क्या पता ये और असरदार है इस बार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट नहीं करते। फिर वीडियो को मैं बहुत बड़ा नहीं बनाना चाहती हूँ, क्योंकि चैलेंज वीडियोस छोटे अच्छे लगते हैं और एक्साइटमेंट भी उसमें होनी चाहिए। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये है रेड चिली करारी वाली, देख लीजिए ये। और ये है गुंटूर की चिल्ली, जो बहुत ही हॉट एंड स्पाइसी होती है, जो वर्ल्ड फेमस है ये चिली। तो इससे हॉट कुछ नहीं होता है। तो ये गुंटूर चिली है जो सबसे हॉट होती है जितनी भी चिलीज़ की वैरायटीज़ होती है। तो मैं उसी से ये कर रही हूँ। तो चलिए कर लेते हैं। तो 1 2 3 स्टार्ट। तो आप काउंट करिए मैं कितने छींके मार रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। लास्ट टाइम तो कुछ असर नहीं हुआ था, देखते हैं इस बार क्या होता है। इससे भी करारी लेते हैं, फ्रेश वाली। खुद ही तो हो रही है, पता नहीं छींक कर आएगी। तो नाक जल रही है फ्रेंड्स, बहुत घाट है, लेकिन चीख नहीं आ रही मुझे। ये देखिए बहुत पॉइंटेड है, देखते हैं इससे कुछ आ जाए। बिल्कुल भी नहीं आई। एक काम करते हैं, हम इसको एक सीजर से कट कर लेते हैं और देखते हैं पिछली बार की तरह इसमें के जो सीड्स होते हैं इससे कुछ असर हो। जो मैंने पिछली बार भी ट्राई किया था, तो फिर से कर रही हूँ फ्रेंड्स। इसमें से तो बहुत घाट वाली स्मेल आ रही है। लग रहा है कुछ असर होगा शायद, बहुत घाट है ये।
खांसी आ रही है, छींक नहीं आ रही। तो मेरे पास है यहाँ पे रेड चिली पाउडर का पैकेट। तो रेड चिली से तो कुछ नहीं हुआ, चलिए रेड चिली पाउडर ट्राई करते हैं। तो ये है रेड चिली पाउडर, रेड एंड हॉट। तो देखिए कितना रेड है, ये देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल फ्रेश पैकेट है। तो थोड़ा इसको मैं हिला लेती हूँ और इसको चलिए थोड़ा हिला लेते हैं। नॉर्मली छींकें आती है लेकिन चैलेंजेस में मुश्किल हो जाता है। शायद आने वाली है, आजा छीक आजा। सब लोग वेट कर रहे हैं। कुछ नहीं आ रहा फ्रेंड्स, क्या करूं। इतनी रेड हॉट चिली से भी ठीक नहीं आ रही, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे। ओके Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. आगे एक चीक, फर्स्ट चीक। ओह माय गॉड, इतनी मुश्किल से आंखें देख रहे हैं फ्रेंड्स। काली मिर्च से जल्दी आई थी, इससे भी नहीं आ रही। बस एक ही छींक आ पाई है मुझे, लेकिन आंखों में से देखिए पानी आ जा रहा है। क्या करूं, तो मैं थोड़ा और ट्राई करूंगी। दो आ रही है फ्रेंड्स। आंसू तो आ रहे हैं लेकिन छींक मुश्किल से आई हैं दो। लेकिन और ट्राई करेंगे, हम ऐसे नहीं छोड़ सकते ना, अपने चैलेंज को करते हैं। रेड हॉट चिली पाउडर, ओह माय गॉड, 3 छींक आ गई। मेरी नाक देख सकते हो कितनी रेड हो जा रही है। तो फ्रेंड्स और मेरे से हो नहीं रहा, तो 4 छींके आ गई मुझे। और आपको कैसा लगा ये चैलेंज, मैं जीती या हारी, आप मुझे ज़रूर बताना। तो आज का वीडियो चैलेंज का यहीं ख़त्म करती हूँ। तो एक्चुअली मेरा चैनल जो है व्लॉगिंग का है, डेली व्लॉग्स जो सबको बहुत पसंद आते हैं। तो ये चैलेंज मैंने, मेरा सेकंड था पार्ट 2 चैलेंज। तो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं। तो बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं कल एक अच्छे वाले वीडियो में एक इंटरेस्टिंग से टॉपिक के साथ। अभी तो मुझे मुंह धोकर कोल्ड क्रीम लगानी पड़ेगी अपनी इस नाक को, देखिए कैसे सूज गई है लाल मिर्च से।